प्यारे बच्चों, देखो बॉल। बॉल को हिंदी में गेंद कहते हैं। इससे बच्चे खेलते हैं। ये है गेंद। प्यारे बच्चों, देखो डॉल। डॉल को हिंदी में गुड़िया कहते हैं। बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं। ये है गुड़िया। प्यारे बच्चों, देखो टॉय कार। टॉय कार को हिंदी में खिलौना गाड़ी कहते हैं। यह चलाने में मजेदार होती है। ये है खिलौना गाड़ी। प्यारे बच्चों, देखो टॉय ट्रेन। टॉय ट्रेन को हिंदी में खिलौना रेलगाड़ी कहते हैं। यह पटरी पर चलती है। ये है खिलौना रेलगाड़ी। प्यारे बच्चों, देखो टेडी बेयर। टेडी बेयर को हिंदी में टेडी बियर कहते हैं। यह नरम और प्यारा होता है। टेडी बियर। प्यारे बच्चों, देखो रोबोट। रोबोट को हिंदी में रोबोट कहते हैं। ये चलने और बोलने वाला खिलौना होता है। ये है रोबोट। प्यारे बच्चों, देखो काइट। काइट को हिंदी में पतंग कहते हैं। इसे आसमान में उड़ाते हैं। ये है पतंग। प्यारे बच्चों, देखो बैट एंड बॉल। बैट एंड बॉल को हिंदी में बल्ला और गेंद कहते हैं। इससे क्रिकेट खेलते हैं। ये है बल्ला और गेंद। प्यारे बच्चों, देखो पजल। पजल को हिंदी में पहेली खेल कहते हैं। यह दिमाग तेज करता है। ये है पहेली खेल। प्यारे बच्चों, देखो बिल्डिंग ब्लॉक्स। बिल्डिंग ब्लॉक्स को हिंदी में ब्लॉक्स कहते हैं। इनसे घर और टावर बनाते हैं। ये है ब्लॉक्स। प्यारे बच्चों, देखो ड्रम। ड्रम को हिंदी में ढोल कहते हैं। इसे बजाने में मजा आता है। ये है ढोल। प्यारे बच्चों, देखो विसल। विसल को हिंदी में सीटी कहते हैं। ये आवाज निकालती है। ये है सीटी। प्यारे बच्चों, देखो टॉय एयरप्लेन। टॉय एयरप्लेन को हिंदी में खिलौना हवाई जहाज कहते हैं। बच्चे इसे उड़ाने का खेल खेलते हैं। हवाई जहाज। प्यारे बच्चों, देखो टॉय हेलीकॉप्टर। टॉय हेलीकॉप्टर को हिंदी में खिलौना हेलीकॉप्टर कहते हैं। यह घूमता हुआ उड़ता है। ये है खिलौना हेलीकॉप्टर। प्यारे बच्चों, देखो स्पिनिंग टॉप। स्पिनिंग टॉप को हिंदी में लट्टू कहते हैं। ये घूमने वाला खिलौना है। ये है लट्टू। प्यारे बच्चों, देखो योयो। योयो को हिंदी में योयो कहते हैं। ये ऊपर नीचे चलता है। ये है योयो। प्यारे बच्चों, देखो रिमोट कंट्रोल कार। रिमोट कंट्रोल कार को हिंदी में रिमोट वाली गाड़ी कहते हैं। इसे रिमोट से चलाते ये है हैं। रिमोट वाली गाड़ी। प्यारे बच्चों, देखो जंप रोप। जंप रोप को हिंदी में कूदने की रस्सी कहते हैं। इससे कूद कूद कर खेलते हैं। ये है कूदने की रस्सी। प्यारे बच्चों, देखो वाटर गन। वाटर गन को हिंदी में पानी की पिचकारी कहते हैं। ये पानी से खेलने के काम आती है। ये है पानी की पिचकारी। प्यारे बच्चों, देखो टॉय बोट। टॉय बोट को हिंदी में खिलौना नाव कहते हैं। ये पानी में चलती ये है। है खिलौना नाव। आज हमने 20 खिलौनों के नाम सीखे। आपको कौन सा खिलौना सबसे ज्यादा पसंद आया, बताइए।